बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। और आज का सीन ये है कि यहाँ पे यूनिवर्सिटी में कार का जो है शो हो रहा है। ये बैनर आप देख सकते हो। एक गाड़ी भी आ गई है, बाकी रिम्स वहाँ पे पड़ी है और बाकी गाड़ी आ रही है। यहाँ पे कोई रिम्स वगैरह और टायर्स वगैरह पड़े, मॉडिफिकेशन वाले रिम्स हैं। टायर्स जे रिम्स है, मुझे इसकी समझ नहीं है, लेकिन जे मुझे लगते हैं वाले। ये कि यहाँ पे ओल्ड शेप मर्सिडीज खड़ी है। मॉडल नंबर मुझे नहीं पता, लेकिन है तो ओल्ड शेप ही, साफ़ सुथरी कंडीशन। आफ्टर मार्केट ज़रूर स्प्रे हुई होगी। दूसरी यहाँ पे एक टोयोटा करोला खड़ी है, जो कि ओल्ड शेप है, 1968 मॉडल। पेट शो भी हो रहा है कार के साथ। पेट शो भी है, बिल्लियाँ और कुतिया। लाउड भाई, हमारे ऑर्गेनाइजर जो है वो गुस्सा हो गए थे, क्योंकि स्टूडेंट जो है वो अपने बॉस को भी अंदर लेके आ रहे थे। महरान खैबर जो मॉडिफाइड है, उन्होंने वो ये लगा दिया लॉक कि सिर्फ स्पोर्ट्स कार अलाउड है और नहीं अलाउड। तो अभी ये स्पोर्ट्स कार आई है, इसके लिए ये लॉक खोलेंगे और ये अंदर आएगी। जोड़ी है, कपल। ये चेक करो, बिल्कुल लो। यहाँ पे एक रेड गाड़ी आई है, मुझे तो नहीं पता कौन सी। ये आप लोग खुद देख लो, ये कौन सी गाड़ी है। सब में से चेंज ये वाली गाड़ी है। ये साथ ही होंडा सिविक, ये वाली गाड़ी है। साथ ही जी ये कौन सी गाड़ी है? ये कल्टस है, मॉडिफाइड कल्टस। और ये जीप, सुप्रीम। और ये साथ पेट कपल डॉग। ये देखो भाई, लैब्राडोर। डांस हो रहे हैं, फंक्शन हो रही है, साथ पेट भी घूम रहे हैं। Beauty of this show, the result will be announced on the spot. That's great, clapping for the boy, please. Beautiful. Multi-purpose dog, a You got really appreciation.
That's great. Viewers, the dogs are the आसान कार में रहता है जो डॉग ओनर का पता है जो डॉग से कैसा देखिए now they appreciate all of the parents of clapping okay dida भाई जर्मन शेफर्ड naked jeep असली चीज बड़ा इसकी मस्ती है देखो सारे लाइन में लगी हुई है गाड़ियाँ पैकेट बड़ा सामान भाई गाड़ियाँ बहुत सारी आ गई है दिखाना मुश्किल हो रहा है और रश तो हद से ज़्यादा रश लगा हुआ है इन गाड़ियों के पीछे बहुत सारे लोग आए हुए हैं टॉप ऑफ द लाइन पीस यहाँ पे सिर्फ ये खड़ा है बाकी सारे उस साइड पे खड़े हैं अब समझ नहीं आ रहा कैसे दिखाएं सारी गाड़ियाँ तो एक भाई कह रहे हैं कि बारी बारी सीक्वेंस के साथ एक एक दिखा दो बातें मत करना और कोई म्यूज़िक लगा देना वीडियो के ऊपर तो वैसा करेंगे बारी बारी एक एक कार दिखाएंगे तो यहाँ पे सारी गाड़ियाँ पार्क हुई हैं जो मॉडिफाइड हुई है बाकी सारी वहाँ पे खड़ी की है सबसे पहले विड्स उसके बाद ये रिबॉन मॉडिफाई की हुई है जीप खड़ी है साथ ही कल्टस इस साइड पे 86 मॉडल होंडा सिविक 95 मॉडल ये भी 95 मॉडल ये भी 95 मॉडल ये
सुजुकी VXR, ये भी 95 मॉडल से। ये वैगन और साथ ही 86 मॉडल करोला 2010 करोला। मार्केट साथ ही होंडा का मॉडल है, इसका मुझे नहीं पता। ये BMW, इसका भी नहीं पता ये कौन सा मॉडल है। बहुत लंबी गाड़ी है ये वाली तो। साथ ही मर्सिडीज, ये होंडा सिविक 2004, ये सबसे शोर शराबे वाली गाड़ी है, फायर कर दी है। ये होंडा सिविक 2020 मॉडल, सारा शोर इसने मचाया हुआ है। ये भी 95 मॉडल सिविक ज़्यादा है। और ये करोला 2007 रेड कलर, ये पता नहीं कौन सी गाड़ी है, उससे आगे भी उसका भी पता नहीं है कौन सी है। Vigo, Hilux, Toyota Crown, Prado ये लंबी गाड़ी है, इसका नहीं पता ये कौन सी है, सबसे लंबी गाड़ी है। ये भी जीप, और ये भी, इसका भी नहीं पता ये कौन सी है। ये कुछ गाड़ियाँ है, बाकी कुछ गाड़ियाँ कम है। करोला कम है, करोला का नहीं चली गई यार, देर हुई है। यहाँ पे 2 करोला गई, वो ज़्यादा मॉडिफाइड वो चली गई, बाकी फायरिंग हो रही है। ये वो ब्लू कलर की गाड़ी का कमाल है यहाँ पे जो खड़ी है। तो भाई शाम हो गई है, सारी गाड़ी आप लोगों को दिखा दी है। अब माहौल और ज़्यादा एक्साइटेड हो गया है। तो आज की वीडियो हम यहाँ पे खत्म करते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, हमें दुआ में देखिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। वाह क्या सोच है तेरी।